आपका सम कहाँ है? कहाँ है सम? सर सर सम कहाँ है आपका? दिखाइए आपका नोटबुक, दिखाइए। अरे दिखाइए, वाह वाह शाबाश। चलो बाहर आइए बाहर आइए बाहर आइए। चलिए आपको डायरी दीजिए और फादर ऑफिस आइए। सर डायरी दीजिए और जाइए फादर ऑफिस। So done with this class. तेरा तो रोज है, चल बैग ले। Hi Diya. Oi Diya. Oh hi. Why are you so upset, dude? Nothing. Chal canteen chal. Papa ne pakka shaadi fix kar di hogi. Arey yaar. To bolna kya hai? Wahi engineering wala chakkar. Ghar par sab engineer banne bol rahe hain. You know what I want to take? Arts? I want to become a lawyer. Haan to bol de ghar pe. Oh hello, koi fayda nahi hai. I'll better go up with science. Oi Diya, take your parents to Gina ma'am. She'll help you in this matter. Ah. Because of her, I chose commerce instead of science. You're a computer person. You should have taken science. You know na yaar, I want to become an entrepreneur, artist. Bas yahi banna chahte hain inke dost. गलत संगति में रह करके ये लड़की पूरी तरह से बिगड़ चुकी है। कूल डाउन मैम, इट्स जस्ट हाउ वी लुक एट इट। देखिए, बचपन से हमारे दिमाग में ये डाल दिया जाता है कि बस मेडिकल और इंजीनियर के स्टूडेंट्स ही लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। इंडिया में IIT और NIT के इंजीनियर्स के अलावा किसी और प्रोफेशन को उतनी वैल्यू ही नहीं दी जाती है। हर साल इंडिया से 2 करोड़ से भी ज्यादा बच्चे एग्जामिनेशन के लिए बैठते हैं और सीट्स कुछ 25,000। जो लड़की साइंस में इंटरेस्टेड ही नहीं है, क्या उसके लिए 25,000 में अपना नाम निकाल पाना पॉसिबल है? और अगर निकाल भी ले तो क्या वो एक काबिल डॉक्टर और इंजीनियर बन पाएगी? कम है दिया मैम, इससे अच्छा तो ये होगा कि ये आर्ट्स पढ़ के लॉयर बन जाए। हमारे देश में 3 करोड़ से ज्यादा केसेस पेंडिंग है। आप ही बताइए, हमारे देश में जजेस और लॉयर्स की कितनी जरूरत है। इट्स हाई टाइम मैम, हमें ये समझना होगा कि साइंस कॉमर्स और आर्ट्स की स्ट्रीम्स इसीलिए अलग अलग है क्योंकि हर बच्चा हर सब्जेक्ट एक वक्त पे नहीं पढ़ सकता है। हमें अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ही सब्जेक्ट्स चूज करने चाहिए और उसी हिसाब से अपने प्रोफेशनल फील्ड में कदम बढ़ाना चाहिए। कोई कॉमर्स या आर्ट्स का बच्चा किसी साइंस स्टूडेंट से कम काबिल नहीं होता है, बस तीनों में इंटरेस्ट का फर्क होता है। एज अ टीचर मैंने कई ब्रिलियंट स्टूडेंट्स को देखा है जो पेरेंट्स के प्रेशर में आके साइंस लेते हैं और फिर कुछ 20,000 की नौकरी करके दिन चलाते हैं। कुछ तो जॉबलेस भी है मैम। दिया आज उसी स्टेज पे है जब उसे अपने इंटरेस्ट के हिसाब से अपनी प्रोफेशनल लाइफ चूज करनी है। मैंने तो अपनी पूरी कोशिश की हर पेरेंट्स को ये बात समझाने की, पर टीचर्स की बात सुनता कौन है। हाय, हेलो, यू आर द न्यू स्टूडेंट राइट? नथानियल फिश, यस। ओह हेलो, हेलो ब्रो, फ्रॉम अमेरिका राइट? यस यस, कैंसस। लेट मी शो यू समथिंग ग्रेट। दीज आर हैंडमेड कार्ड्स मेड इन इंडिया। इवन नरेंद्र मोदी वांटेड। You know Narendra Modi, the Prime Minister of India? Yeah. Aapki baar Modi se card. Arre! One card costs ₹2,000. But you're my good friend, so I'll give it to you at the cost of... ₹1,500. Per card? Yes. Why do I want one? Because this is the souvenir of India. Okay. And since you're a guest, you should have this. Okay, I'll buy one. One? No, you have to buy 2 cards.
Because okay. it comes in pairs. Okay. I'll buy two. Okay. It's, so it's total. 3,000? No, 4,000. 3,000. GST. Oh. Tax. Okay. 4,000. Okay. Thank you. Sir. Good morning. Good. Morning. Good. Yeah, yeah. Sir, card, sir. Ali, dikhao. What was your name? No, he is okay. He just sold me this. How much did he sold you for this? 4,000 rupees. Show me the money. Paisa do idhar. Kya chal raha hai sab yahan pe? Sir, galti ho gayi sir. Kal subah. Is there something wrong? Kal subah apna parents ko bula ke laate. Sir, galti ho gayi sir. Nahi sir, nahi. Listen, sir, maaf kariye sir. These cards come for rupees 5 rupees in the market, and these students sell you and try to take money out of you. All right. If anyone tries to do anything like this with you, you first contact the management, all right? Okay. Okay. Thank you. And please take your money Thank back. You. All right. Aur tum bhi rahe. Card idhar se sir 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 sir. Yeah, bachcha milta hai tum log bekoof banata hai bachcha log ko. Jo kal parent kal parent. Nahi nahi sir sir. Kal se 8 baje hum baithe rahenge parents ko bula ke. Papa mummy please sir please. Please please. Ye card unhi ko denga ab hum. Nahi sir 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 please. Parents ko bula ke. Galti ho gaya sir galti ho gaya. Ye dekhiye. Kya karta hai aapka beta school mein? आके ये सब पत्ती बेच रहा है स्कूल में बेशरम यही सब करने आता है स्कूल यही सब करने के लिए तेरा एडमिशन कराए थे यहाँ पे अरे आप इसे डांटिए मत अरे आप सोचिए कि ये 100 रुपये के कार्ड से 4,000 रुपया बना लिया अरे अगर ये इस सोच को सही जगह लगाए तो कितना पैसा बना सकता है अरे इसे सुधारने के लिए हम सबको आगे आना होगा हम सबके आगे आने के बाद ही अरे अरे भाई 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 देख के हम सबके आगे आने के बाद ही हम इसे सुधार सकते हैं अगर ये दिमाग सही जगह पे लगा है तो सोचिए कितना पैसा बना सकता है यू नो एक टीचर अपने स्टूडेंट को उसके सक्सेस के लिए उसके अचीवमेंट के लिए कितने सारे अवार्ड्स देते हैं पर एक स्टूडेंट अपने टीचर के लिए क्या करता है यार जब कोई स्टूडेंट भटक जाता है तो वो टीचर ही है जो उसे सही राह दिखाते हैं लाइक अ मेंटर लाइक अ गाइड यू नो लाइक अ ट्रू फ्रेंड You know, when I was a part of this crowd back then, teachers used to guide me. And they're the reason why I'll be a successful person. Teachers used to scold me for my mistakes. They used to inspire me, encourage me. In terms of respecting teachers, I never really respected any teacher. Shayad isiliye ki samaj, samay ke saath saath, hame ek teacher ki prati रिस्पेक्ट करना खुद ही सिखा देता है और उसके लिए ना ही कविता सुनने की ज़रूरत है ना ही दोहे और ना ही भाषण